नमस्कार, आप देख रहे हैं नेक्स्ट नाइन टेक। मैं काशिफ अली एक बार फिर हाजिर हूं आपके सामने। आज हम बात करेंगे फ्रिज की। जिस तरीके से हमने देखा है कि फ्रिज इस वक्त हर घर की एक ज़रूरत बन चुकी है और जिस तरीके से हर घर में आज फ्रिज मौजूद है और जिस तरीके से फ्रिज को लेकर तमाम तरीके के कंफ्यूजन रहते हैं कि आखिर फ्रिज कैसे आया और ये फ्रिज को कैसे रखा जाए, किस तरीके से इसको मेंटेन रखा जाए। बहुत सी महिलाएं इस चीज़ को लेकर थोड़ी कंफ्यूज रहती हैं। आज मैं आपने प्रोग्राम में यही बताने की कोशिश करूंगा कि आखिर ये फ्रिज जिस तरीके से हमने देखा है कि कैसे काम करता है, मैं आज आपको सबसे पहले बताऊंगा कि फ्रिज कैसे काम करता है। आज हर घर में फ्रिज मौजूद है, लेकिन हमें ये मालूम नहीं होता कि आखिर ये फ्रिज कैसे काम करता है। जिस तरीके से हमने देखा है कि रेफ्रिजरेटर एक सामान्य नियम यह है कि किसी ठंडे किसी भी जो लिक्विड होता है उसको लगातार किसी वस्तु जिसे हम ठंडा करना चाहते हैं कि चारों ओर को घुमाना, तो इसी चीज़ को हम कहते हैं कि फ्रिज में गतिविधियां चल रही हैं। बहरहाल अगर हम बात करें तो रेफ्रिजरेटर के पीछे एक थ्रॉटलिंग डिवाइस का एक खास पुर्जा लगा होता है। सबसे पहले हम आपको समझने की ज़रूरत है कि रेफ्रिजरेटर के पीछे एक थ्रॉटलिंग डिवाइस का एक खास पुर्जा लगा होता है। अब इसे कैपिलरी ट्यूब के रूप में उपयोग किया जाता है। ठंडे तरल पदार्थ को निर्मित करने के लिए ये थ्रॉटलिंग फिनोमिला का इस्तेमाल किया जाता है। जी हाँ, जो पानी की बोतलों में रखी होती हैं या फिर कोई जूस रखा होता है, कोई भी लिक्विड हमारा फ्रिज में रखा होता है, तो वो ठंडा किस विधि से होता है वो मैं आपको बताया है कि जिस तरीके से थ्रॉट लिंक फिनोमिना इस्तेमाल किया जाता है। जी हाँ, इसके ज़रिए ही थ्रॉट लिंक डिवाइस होती है, उसके ज़रिए ये ठंडा किया जाता है। तार होते हैं जिस तरीके से, और ट्यूब के इनलेट में रेफ्रिजरेट जो एक गैस का मिश्रण होता है कुछ ज़्यादा दबाव पर जिस तरीके से वो डालने लगता है, और जब से द्रव ये जो लिक्विड होता है ट्यूब से गुजरता है तो लिक्विड के दबाव में गिरावट आने लगती है, जिससे चलते लिक्विड का बॉइलिंग पॉइंट कम हो जाता है। अगर आसान लफ्ज़ों में कहें तो रेफ्रिजरेट जो लिक्विड होता है उसको थ्रॉटलिंग डिवाइस से गुजारा जाता है और कम दबाव की वजह से रेफ्रिजरेट का तापमान कम हो जाता है और वो ठंडा हो जाता है। अब दूसरे फेज में रेफ्रिजरेटर को ऊपर वाले हिस्से में रेफ्रिजरेट पास किया जाता है ताकि रेफ्रिजरेटर की इनर बॉडी में रखी सामग्रियों को ठंडा कर सके। अब आपने देखा होगा कि फ्रिज के अंदर जो जाली लगी होती है उसके ऊपर सामान रखा होता है, तो उसमें भी यही चीज़ होती है कि रेफ्रिजरेटर की इनर बॉडी में रखी सामग्रियों को ठंडा किया जाता है। ऐसा होने पर रेफ्रिजरेट का जो लिक्विड होता है भाप बनाने लगता है और वो इस वेपोरेशन यानी फ्रिज की जो तेज जो ऊर्जा होती है यानी गर्मी का इस्तेमाल होता है। जब रेफ्रिजरेटर पूरे रेफ्रिजरेटर का चक्कर लगा चुका होता है तब उसे कंप्रेस करने की ज़रूरत होती है, क्योंकि तब तक वो भाप में बदल चुका होता है और फ्रिज की गर्मी पाकर उसके दबाव में बढ़ चुका होता है। तो यहाँ एक नए मशीन जिसे कंप्रेसर बोलते हैं सामने आता है, जिसका काम है दबाव कम करना। कंप्रेसर जो हमारे फ्रिज में लगा होता है, कंप्रेसर में जाने के बाद दबाव तो कम हो चुका होता है, लेकिन रेफ्रिजरेट अभी भी भाप में है, यानी तो उसे दोबारा लिक्विड लूप में लाने के लिए एक नई चीज़ की ज़रूरत पड़ती है जिसे हम हीट एक्सचेंजर बोलते हैं। हीट एक्सचेंजर और कंप्रेसर दोनों ही फ्रिज के बाहर लगे होते हैं। आपने देखा होगा फ्रिज के बिल्कुल बैक साइड में जो होता है उसमें कंप्रेसर लगा होता है और वहीं पर हीट एक्सचेंजर भी लगा होता है। हीट एक्सचेंजर से रेफ्रिजरेट गुजरने के बाद उसको दोबारा से जो लिक्विड होता है वो बदल जाता है, जिसे फिर से ठंडा करने के लिए थ्रॉटलिंग डिवाइस जो होती है गुजारा जाता है और ये प्रक्रिया बार बार दोहराई जाती है। इस प्रकार फ्रिज काम करता है। रेफ्रिजरेट फ्रियोन गैस से बना होता है। इसकी खासियत यह है कि सामान्य तापमान से गैस से होता है और दबाव कम करने पर लिक्विड में बदल जाता है, लेकिन आजकल HFSC 13(4A) और 1(1) और 1(2) टेट्राफ्लोरोथीन गैस फ्लो की वजह से फ्रिज में इस्तेमाल की जाती हैं। तो ये मैंने आपको बताया कि फ्रिज किस तरीके से अपना काम करता है और किस तरीके से जो चीज़ें फ्रिज में रखी होती हैं वो किस तरीके से ठंडी होती हैं। अब मैं आपको जो एक अहम पॉइंट है वो ये है कि फ्रिज की सफाई कैसे की जाए। बहुत लोग इसमें कंफ्यूज रहते हैं आखिर के फ्रिज को साफ़ कैसे रखा जाए, फ्रिज को कैसे आखिर साफ़ किया जाए। तो मैं आपको सबसे पहले बताऊंगा कि ज़ाहिर सी बात है गर्मियों का मौसम है, गर्मी का मौसम शुरू हो चुका है।
सब्जियां हैं, दूध है, आटा, सब चीज़ों को ख़राब से बचाने के लिए उनके फ्रिज में रखा जाता है। इसके लिए पानी को ठंडा करने के लिए उसके लिए इस्तेमाल किया जाता है। कई बार सामान निकालते वक्त ये फ्रिज में ही गिर जाता है, जिससे वो गंदा हो जाता है। अमूमन हमारे आपके घर में फ्रिज है, हम देखते रहते हैं कि कोई भी चीज़ उसमें हम इस्तेमाल करते हैं तो वो चीज़ गिर जाती है तो वो ख़राब हो जाता है, तो इससे फ्रिज में बदबू आ जाती है। ऐसे में फ्रिज या रेफ्रिजरेटर को साफ सुथरा रखने से बदबू आनी बंद हो जाएगी। फ्रिज को फ्रेश रखने के लिए हफ्ते में एक बार इसकी सफाई ज़रूर करें। आज हम आपको जो बताएंगे वो तरीका, कुछ सामान और ज़रूरी टिप्स मैं आपको दूंगा उसके लिए, जो आपके फ्रिज के लिए बेहद फ़ायदेमंद है। सबसे पहले ये है कि फ्रिज खाली कर लें आप पूरा, उसको फ्रिज को, जो फ्रिज है आपका उसको खाली कर लें। सबसे पहले फ्रिज को खाली करें और उसमें मौजूद सभी फलों और सब्जियों को बाहर निकाल लें। इससे फ्रिज के अंदर की सफाई करने में किसी भी प्रकार की जो है समस्या नहीं आएगी। फिर है उसके बाद बेकिंग सोडा। फ्रिज से बदबू आना आम समस्या है, इसको दूर करने के लिए बेकिंग सोडे का इस्तेमाल करें। और जब आप फ्रिज की सफाई कर रहे हो तो इसमें एक गर्म कपड़े में थोड़ा सा सोडा और पानी मिलाकर अच्छे से सफाई करें। ऐसा करने से कुछ समय बदबू बंद हो जाएगी। और तीसरा है नमक। फ्रिज को सफाई करते समय नमक का इस्तेमाल करें। सबसे पहले एक कटोरी में पानी लें, उसे हल्का सा गर्म करें। अब उस पानी में नमक डालकर मिलाएं। इसके बाद उस कपड़े को उस पानी में डुबोकर फ्रिज को अंदर से अच्छी तरह से पोंछ लें। सफाई करने के कुछ समय बाद फ्रिज को खुला रहने दें। यानी फ्रिज का सफाई का इस्तेमाल करते वक्त आप थोड़ा सा नमक का इस्तेमाल कर लें। पहले एक कटोरी में पानी लें, उसको हल्का सा गर्म करें। अब उस पानी में नमक डालकर मिलाएं। उसके बाद एक कपड़े से उस पानी में डुबोकर फ्रिज को अंदर से अच्छी तरह से पोंछ लें। सफाई करने के बाद कुछ समय के लिए फ्रिज को खुला रहने। नींबू। सफाई के बाद फ्रिज में हर सामान को ढककर रखें, इससे खाने और दूसरी चीज़ों में नहीं जाएगी। इससे अलावा फ्रिज में हमेशा आधा नींबू काट कर रखें, इससे फ्रिज में कोई दुर्गंध नहीं आएगी। ये एक बहुत बड़ी अहम आपको जानकारी दे रहा हूँ कि अगर आप फ्रिज में आधा नींबू काट कर रखेंगे परमानेंट, तो आपके फ्रिज में जो अलग तरीके की जो स्मेल होती हैं वो फ्रिज से हट जाएंगी। और अखबार। अब आप सोच रहे होंगे कि मैं अखबार का क्यों नाम ले रहा हूँ, तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि अखबार का मैं क्यों जिक्र कर रहा हूँ। कई बार फ्रिज में बर्फ़ जमने लगती है तो उसको हटाने के लिए कुछ महिलाएं चाकू का इस्तेमाल करती हैं। ऐसा करने से फ्रिज को नुकसान हो जाता है। अमूमन हमने देखा है घरों पर जो महिलाएं होती हैं या फिर कहीं दुकानों पर फ्रिज रखा होता है तो लोग कुछ भी गिर जाता है, कोई भी पपड़ी सी जम जाती है तो उसको हटाने के लिए चाकू का इस्तेमाल करते हैं। उससे आपके फ्रिज को नुकसान हो सकता है। तो आप चाकू का इस्तेमाल ना करें, आप बल्कि उसका अखबार का इस्तेमाल करें। कोई अखबार लें आप और उसको कोई भी कागज़ के टुकड़े को आप उससे साफ़ करें तो वो आपका फ्रिज ज़्यादा बेहतर काम करेगा। और साथ ही साथ अगर फ्रिज जमा हो जाए तो फ्रिज को बंद कर दें और जब बर्फ़ निकल जाए तो उसको अखबार से साफ़ करें। यानी साफ तौर पर हम कह सकते हैं कि फ्रिज में अमूमन हमने देखा होगा कि फ्रीज़र में जब बर्फ़ जम जाता है, जब टेम्परेचर बहुत कम हो जाता है फ्रिज का, तो उसमें काफ़ी जम जाती है बर्फ़, तो उसको लोग अमूमन छुरी से हटाते हैं। और उसको छुरी से जो प्याले रखे होते हैं या बोल रखे होते हैं वो फ्रिज के अंदर, तो वो कहीं ना कहीं उसमें निकालते हैं लोग। और निकालने के बाद उससे छुरी से मारते हैं। तो छुरी से नहीं निकाल कर आप उसको थोड़ा सा बंद कर दीजिए। बंद करने के बाद उससे अखबार से साफ़ कर लीजिए, तो कहीं ना कहीं ये आपके फ्रिज के लिए फ़ायदेमंद साबित हुआ। तो ये था, मैंने आपको बताया कि फ्रिज बाहर से कैसे काम करता है और अंदर से हम कैसे फ्रिज को बेहतर तरीके से कर सकते हैं। जाहिर सी बात है कि आज के इस दौर में फ्रिज के लिए हर कोई ज़रूरत है, फ्रिज की हर कोई इस्तेमाल करना चाहता है। लेकिन हम जिस तरीके से अपनी मेहनत की कमाई कर कर और उस चीज़ को, कोई भी गैजेट्स होता है उसको लाते हैं, लेकिन छोटी छोटी गलतियां जो होती हैं वो उसको जल्दी जल्दी ख़राब कर देती हैं। तो अगर हम इन बातों का ख्याल रखेंगे तो हमारा ये जो हमारी जो फ्रिज है या फिर वॉशिंग मशीन है, इस तरीके की चीज़ें हमारी काफ़ी देर तक चलेंगी। और इससे कि हमारे जो हमने ख़रीदा है, जो हमने बनाया है, जो उस चीज़ को लेकर आए हैं, वो काफ़ी देर तक काम करेगा। तो मैंने आपको बताया ये फ्रिज की हर एक चीज़ के बारे में कि फ्रिज को कैसे आप साफ़ रख सकते हैं। आधा नींबू आप काट कर रखें और साथ ही साथ उसको नमक से आप धोएं और नमक के पानी में और कपड़ा भिगो कर उसको साफ़ करें, तो आपका फ्रिज काफ़ी बेहतर चलेगा।
तो ये था आज का प्रोग्राम हमारा, और हम फिर हाजिर होंगे नए प्रोग्राम के साथ। तब तक जुड़े रहिए, देखते रहिए नेक्स्ट 9 टेक। नमस्कार।